आपका हमारे इस चैनल पे स्वागत है। मुझे आशा ही नहीं अपितु विश्वास है कि चैनल में दिए गए मार्गदर्शन को अपनाकर आप न केवल स्वास्थ्य की दृष्टि से आत्मनिर्भर बनने तथा आयु पर्यंत स्वस्थ रहने में ही सक्षम हो सकेंगे, बल्कि अपने परिवार और पीड़ित मानवता की स्वदेशी चिकित्सा, आयुर्वेदिक चिकित्सा, घरेलू उपचार, प्राकृतिक चिकित्सा द्वारा सेवा करके एक अद्भुत आनंद का अनुभव भी कर सकेंगे। आज का जो मेरा उपचार है, ये उपचार छोटे छोटे शिशु बच्चों के लिए हैं, जिनका उम्र जो है वो 6 से 12 महीने के बच्चे हैं, ये उनके लिए है। और ये जो शिशु हैं, इनमें जो सर्दी की बीमारी हो जाती है और जो इनके पसलियाँ चलने लगती है, नाक बहने लगते हैं, तो ये उन बच्चों के लिए है। तो 6 से 12 महीने के आयु वाले छोटे बच्चे को ठंड के मौसम या ठंडी हवा के कारण सर्दी लग जाए तो छाती में कफ बोलने लगता है, कफ जैसी आवाज़ छाती में आने लगती है, छाती में दर्द होने लगता है या पसली नाक चलने लगता है, तो आप इसमें करें क्या? आप आधा कप पानी लें। आधा कप पानी में 10 से 12 दाने अजवाइन के डाल करके उबालें। आधा कप पानी लें, उसमें 10 से 12 ग्राम अजवाइन के दाने लेने हैं, ज़्यादा नहीं लेने, केवल 10 से 12 अजवाइन के दाने लेने हैं, उसको डाल के उबालिए। और आधा कप पानी का जब आधा शेष रह जाए, इसे कपड़े से छान करके रख लीजिए। यह अजवाइन का काढ़ा थोड़ा गर्म करके शिशु को दिन में 2 बार अथवा केवल रात में सोने से पहले पिलाएं। इससे आपको आशातीत बहुत लाभ होगा। मैं फिर से इस उपचार को बता रहा हूँ कि 6 से 12 महीने के जो शिशु होते हैं, उनकी सर्दी, उनका जो कफ होता है, या जैसे छातियों में बच्चों के कान लगाते हैं तो कफ की आवाज़ आती है, या उनकी पसलियाँ नाक बहती है, ये उसके लिए है। आप क्या करें, आधे कप पानी में 10 से 12 जो है अजवाइन के दाने डालें और उसको उबालें। और जब आधा कप पानी का भी आधा शेष रह जाए, तब उसमें से उस पानी को छान लीजिए। छान करके अब इस पानी को बच्चों को 2 बार सुबह शाम दीजिए, या केवल रात को सोने से पहले दीजिए। इससे आपके बच्चे का जो सर्दी लगता है, नाक बहना होता है, या जो पसली होता है, या छाती में दर्द होती है, या छाती में जो कफ जो बोलता है, इन सब चीज़ों से आपको इसमें निजात मिलेगा, आपको आराम मिलेगी। और ये उन बच्चों के लिए भी या उन लोगों के लिए भी फ़ायदेमंद है जैसे जिनको मौसम में जैसे कोई परिवर्तन होता है तो उनके पास जुकाम की शिकायत आ जाती है। तो ये उस तरह के लोगों के लिए भी, उस तरह के बच्चों के लिए भी ये फ़ायदेमंद है कि आप इस तरह के काढ़े का प्रयोग कीजिए और अपने जो छोटे छोटे बच्चे हैं उनको इस तरह के गंभीर अंग्रेजी दवाओं से आप उनको बचाएं और प्राकृतिक आयुर्वेदिक घरेलू उपचार द्वारा आप उनको स्वस्थ रखें। शुक्रिया।